दोस्तों, ये लड़का इस आदमी के पास आता है और इसे खुलेआम चैलेंज करता है कि अगर तुमने इस प्रिंस की प्रिंसेस बना दी तो मैं तुम्हें इनाम के रूप में पूरे 1 लाख रुपए दूंगा। इतना सुनते ही ये आदमी अपने काम पर लग जाता है, क्योंकि आज बात उसके मान सम्मान पर आई थी और इसे पैसों से ज्यादा अपना मान सम्मान प्यारा है। इसलिए ये आदमी बिना खाना पीना खाए अपने काम को बड़े ही लगन से करने लग जाता है और कुछ ही देर में मूर्ति भी तैयार हो जाती है। लेकिन उसे देखने से पहले आप मुझे अपना छोटा भाई समझकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में ये चीज़ ज़रूर लिखना। लास्ट में इस लड़के को ये मूर्ति बहुत पसंद आ जाती है और ये बोलता है, मैं तुम्हारे पैसे तुम्हें ऑनलाइन सेंड कर दूंगा।